बजीज को विंटर में सिर्फ सीड्स देना गलती है, उन्हें ठंड में ग्रीन वेजिटेबल चाहिए होता है ताकि उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग रहे। आज मैं बताने वाला हूँ 5 बेस्ट विंटर वेजिटेबल्स। फर्स्ट है कैरेट, विटामिन ए का बेस्ट सोर्स। ये उनकी आईसाइट और फेदर कलर को ब्राइट रखता है, इसको आप कद्दूकस करके दे सकते हो। सेकंड है पालक, आयरन और कैल्शियम से रिच होता है, लेकिन हमेशा वॉश एंड क्लीन करके दें। इसको आप वीक में 1 से 2 बार दे सकते हो। थर्ड है मेथी के पत्ते, ये थोड़े कड़वे होते हैं लेकिन डाइजेशन के लिए बेस्ट है, इसको भी आप वीक में 1 से 2 बार चॉप करके दे सकते हो। फोर्थ है दोस्तों कोरिएंडर यानी कि धनिया के पत्ते, नेचुरल डिटॉक्सिफायर है, लीवर को क्लीन करता है एंड इम्यूनिटी बढ़ाता है। फ्रेश और क्लीन धनिया हमेशा पसंद आता है उन्हें। फिफ्थ एंड लास्ट बीट रूट यानी कि चुकंदर, फेदर कलर और